Students, we are going to talk about movement of inertia. Movement of inertia, mathematically, it is the, if we have n particles, suppose let us consider a rigid body which is having n particles. This is the axis of rotation. Suppose the different particles have masses m1, m2, m3, so on up to mn. We have considered a rigid body which is having n particles, all having different masses, m1, m2, m3 up to mn. Let r1, r2, r3, rn be their distances, perpendicular distances from the axis of rotation. हमने n पार्टिकल्स लिए हैं जिनके अलग अलग मासेस हैं m1, m2, m3, उनके एक्सिस से डिस्टेंस है r1, r2, r3 एंड सो ऑन. तो इफ वी हैव टू डिफाइन द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया, मूवमेंट ऑफ इनर्शिया इज डिनोटेड बाय कैपिटल I. इट इज द सम ऑफ द प्रोडक्ट्स ऑफ मासेस एंड स्केयर्स ऑफ डिस्टेंसेस ऑफ ऑल द पार्टिकल्स फ्रॉम एक्सिस ऑफ रोटेशन. कैसे हम डिफाइन करेंगे? सम ऑफ product of masses and square of distance from axis of rotation. If we have n particles, we write it mn r square. जो expression लिखा है वही हमारी definition है. क्या definition है? Sum of product of masses and square of distances from axis of rotation. We can write it m summation m i r i और i की लिमिट्स आ जाती हैं 1 to n. सिंबल का क्या मतलब होता है? सिंबल का मीनिंग समेशन. i की वैल्यू 1 से n तक है. इसका मतलब क्या होता है? पहले हमने i को 1 पुट किया, फिर प्लस, फिर i को 2 पुट किया, प्लस 9, फिर 3 पुट किया. कहां तक पुट करेंगे? जहां तक n की वैल्यू. अगर 5 पार्टिकल्स हैं 5 टर्म्स आ जाएंगी, 7 पार्टिकल्स हैं 7 टर्म्स. So this is movement of inertia. This is the mathematical expression and how we define it. Now we are going to talk about its physical significance. Now physical significance of movement of inertia. Movement of inertia plays the same role in rotatory motion which the inertia or the mass plays in translatory motion. There we have studied the more the mass of the object, more is the force required to bring it in motion or to bring it at rest. Suppose we have a heavy stone and a ball. So more effort is required to bring a stone in motion or stone in rest as compared to the ball, as the mass is more, or the mass, or we can say inertia is more. Similarly here in rotational motion, if the particle has more moment of inertia, it means more torque is required to bring it in motion or to bring it at rest. जितना moment of inertia ज़्यादा होएगा, उतना torque ज़्यादा चाहिए होएगा object को motion में लेके आने के लिए और object को rest पे लेके आने के लिए. तो this is the physical significance कि more moment of inertia indicates more torque is required to bring the particle in motion or to bring it the particle at rest. That is the physical significance. Now we have to discuss the factors on which the movement of inertia depends. Just see, factors on which movement of inertia, इसको हम शॉर्ट में कैपिटल M डॉट I लिख देते हैं, movement of inertia depends. First is mass of the body. Clearly मूवमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड्स अपॉन मास. जितना मास ज्यादा होएगा मूवमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होएगा. सेकेंड इज शेप एंड साइज ऑफ द बॉडी. सपोज हमने 1 kg मास फिक्स कर लिया कि 1 kg है. अगर हम 1 kg का एक सर्कल डिस्क लेंगे, सर्कुलर डिस्क, और 1 kg का ही हमने स्फीयर लिया, तो पार्टिकल्स का अरेंजमेंट चेंज हो गया. एक्सिस से
पार्टिकल्स का अरेंजमेंट चेंज हो गया तो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा? चेंज। अगर हमने पार्टिकल की शेप और साइज को चेंज कर दिया तो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया जो है वो चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट इज डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पार्टिकल्स अबाउट एक्सिस ऑफ रोटेशन। इसका क्या मीनिंग है? एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट पार्टिकल्स किस तरीके से पड़े हैं? अगर हमारे पास बच्चे 1 kg है, आपके पास 1 kg की रिंग है और उसी 1 kg की डिस्क है, तो किस केस में मूवमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा? हमारे पास 1 kg की ही एक डिस्क है और एक 1 kg की रिंग है, एक्सिस भी हमने सेम ली है, तो किस इन विच केस द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल बी मोर एंड व्हाई? डिस्क। नो, इट्स रॉन्ग। इट इज इन द केस ऑफ रिंग। व्हाई? क्योंकि रिंग के जो सारे पार्टिकल्स हैं उनका एक्सिस से डिस्टेंस क्या है? ज्यादा। जबकि डिस्क के कुछ पार्टिकल्स यहाँ पे भी पड़े हैं, कुछ पार्टिकल्स यहाँ पे भी पड़े हैं, तो उन पार्टिकल्स के लिए आर की वैल्यू क्या है? कम है। तो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा? कम होगा। हमें लगता है ऐसे कि डिस्क में होगा, लेकिन रिंग के केस में ऑल द पार्टिकल्स आर एट द रिंग, कॉर्नर पे पार्टिकल्स पड़े हैं, तो सभी पार्टिकल्स के लिए डिस्टेंस की वैल्यू जो है वो ज्यादा होगी एंड मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल बी मोर। नेक्स्ट इज चॉइस ऑफ एक्सिस ऑफ रोटेशन। अगर हम एक्सिस ऑफ रोटेशन चेंज कर दें तो अकॉर्डिंगली हमारे पास जो मूवमेंट ऑफ इनर्शिया है वो चेंज हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक बॉडी है, एक तो है हमने ये एक्सिस लिया, इसको हम ऐसे रोटेट कर दें लाइक दिस। अब अगर ये एक्सिस है तो पार्टिकल्स का डिस्टेंस अलग अलग है, ये पार्टिकल्स कुछ इधर पार्टिकल्स। अगर हमने ये एक्सिस ले लिया ऐसे रोटेट कर दें, अब इसमें पार्टिकल्स का गैप चेंज हो गया, कुछ पार्टिकल्स का डिस्टेंस ज्यादा है। अगर हमने एक्सिस चेंज कर दिया तो भी मूवमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। सो दीज आर द 4 factors ऑन विच द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया डिपेंड्स। नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया। नाउ जस्ट थिंक अबाउट द बाइसाइकिल व्हील। बाइसाइकिल व्हील कैसा होता है? ज्यादा मास कहाँ पे होता है बाइसाइकिल व्हील का? रिम पे, कॉर्नर्स पे, सेंटर में थिन वायर से उसको सेंटर से कनेक्ट किया होता है एक्सल से। बाइसाइकिल व्हील कैसा होता है? सेंटर में एक्सल के साथ ऐसे वायर्स के साथ उसको कनेक्ट किया होता है। इन वायर्स को बोलते हैं स्पोक्स। स्पोक्स के साथ जो सारा मास है वो कहां पे कंसंट्रेटेड है? रिम पे। बाइसाइकिल व्हील में जो मोस्ट ऑफ द मास है वो कहां पे कंसंट्रेटेड है? रिम पे। रिम पे मास कंसंट्रेटेड होने का क्या बेनिफिट है? मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल बी मोर। इफ द मूवमेंट ऑफ इनर्शिया विल बी मोर तो जो मोशन है वो जर्क ही नहीं होती, एकदम से चीज रेस्ट पे आ गई या एकदम से चीज मोशन में आ गई, क्योंकि जो टॉर्क चाहिए होगा दैट विल बी मोर। तो यू हैव माइट हैव नोटिस कि व्हेन वी स्टॉप पेडलिंग द बाइसाइकिल कीप्स ऑन मूविंग फॉर सम टाइम, तो बिकॉज द मास इज कंसंट्रेटेड एट द रिम, इट्स मूवमेंट ऑफ इनर्शिया इज मोर, और उसको रोकने के लिए जो टॉर्क चाहिए होगा वो भी ज्यादा चाहिए होगा, एकदम से जो बाइसाइकिल है वो रेस्ट पे नहीं आएगा। सिमिलरली ऑल द ऑटोमोबाइल इंजन्स, ऑल द स्टीम इंजन्स, उसमें एक फ्लाई व्हील होता है, दैट इज कॉल्ड फ्लाई व्हील। फ्लाई व्हील एक व्हील लाइक स्ट्रक्चर है जो कि एक्सल के साथ कनेक्टेड होता है, उसमें भी सारा जो मास है वो रिम पे कंसंट्रेटेड होता है। एक व्हील लाइक स्ट्रक्चर है जिसमें जो सारा मास है वो रिम पे कंसंट्रेटेड है, तो उसका भी हमें क्या बेनिफिट है? कि कोई भी जो हमारा व्हीकल है, हम कार ड्राइव कर रहे हैं, तो फ्लाई व्हील एक्सल के साथ कनेक्टेड है, तो ना तो व्हीकल एकदम से रेस्ट पे आएगा, ना ही व्हीकल एकदम से मोशन में आएगा, और जो मोशन है वो जर्की नहीं होगी, रोड के जो जर्क्स है वो हमें कम फील होंगे। सो दिस इज द प्रैक्टिकल यूटिलाइजेशन ऑफ द कॉन्सेप्ट ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया। हाँ जी, इज इट क्लियर टू यू? नाउ वी आर गोइंग टू फाइंड एक्सप्रेशन फॉर द रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी। हमने लीनियर काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन तो पहले फाइंड आउट किया, क्या एक्सप्रेशन है काइनेटिक एनर्जी का? हाफ एमवी स्क्वायर हमने 4th unit में डिराइव किया था वर्क पावर एनर्जी में, ठीक है जी। अब हमें रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का जो एक्सप्रेशन है वो यहाँ पे हम लोग डिराइव करें।
we are going to derive an expression for rotational potential energy. Rotational potential energy. Sorry, it's kinetic energy. It's rotational kinetic energy. Earlier we have found the expression for linear kinetic energy and our expression is half mv square. Now we are going to find expression for rotational kinetic energy. For this again we consider rigid bodies. In this part of the chapter, in all the derivations, we will consider a rigid body. We will consider the particles having masses m1, m2 and the distances r1, r2. In all the derivations, this part will be common. We will consider a rigid body. This is the axis of rotation. Let m1, m2, m3, so on up to mn be the n particles of the rigid body and R1, R2, R3, Rn be their distances from the axis of rotation. Now, when the rigid body rotates, अब ये rigid body है, suppose ये इस axis के about rotate करते हैं. अब जो particles यहाँ पे हैं, वो तो इतना बड़ा circle cover करेंगे, इसके उसका radius इतना होएगा. अगर ये सर्कल कवर करेंगे, अगर हम कहीं 1 सेकंड में ये ऐसे पहुंच जाए, इतना, तो लीनियर डिस्टेंस क्या होएगा? सपोज ये ऐसे पार्टिकल है, ये ऐसे मूव किया, तो ये जो पार्टिकल्स हैं यहाँ पे, उन्होंने इतना इतना लीनियर डिस्टेंस कवर किया. जो पार्टिकल्स इधर हैं, उन्होंने इतना लीनियर डिस्टेंस कवर किया. इसका क्या मतलब है कि सभी पार्टिकल्स की ने जो सभी पार्टिकल्स की लीनियर वेलोसिटी क्या होगी? डिफरेंट. जो पार्टिकल्स एज पे हैं उनकी लीनियर वेलोसिटी ज्यादा है क्योंकि उन्होंने ज्यादा डिस्टेंस कवर किया सेम टाइम में. जो पार्टिकल्स इनवर्ड्स हैं उनकी लीनियर वेलोसिटी क्या होगी? कम होगी. जो पार्टिकल्स इनवर्ड हैं उनकी लीनियर वेलोसिटी कम होगी क्योंकि उन्होंने कम डिस्टेंस कवर किया. लेकिन एक पर्टिकुलर इंटरवल में जो एंगल कवर होगा दैट विल बी सेम. एंगल तो सेम ही कवर होगा. पार्टिकल यहां से यहां तक पहुंचा ऐसे, एंगल सारे पार्टिकल्स ने क्या कवर किया? सेम. एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा सबकी क्या होगी? सेम. और वी कैन से एंगुलर वेलोसिटी भी सबकी क्या होगी? सेम. तो यहां पे हमने ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है कि पार्टिकल इज अंडर रोटेशनल मोशन तो ऑल द पार्टिकल्स हैव डिफरेंट लीनियर वेलोसिटीज इन अकॉर्डेंस विद देयर डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन व्हाइल एंगुलर वेलोसिटीज ऑफ ऑल द पार्टिकल्स विल बी सेम. इज दिस कॉन्सेप्ट क्लियर टू यू? तो ये हमारे पास ये ऐसे टॉपिक्स में रहेगा कि लीनियर वेलोसिटी सबकी डिफरेंट होगी, एंगुलर वेलोसिटी सबकी सेम होगी. नाउ वी विल स्टार्ट विद द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल्स. ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी हम लोग कंसिडर करेंगे. सबसे पहले देखो, लेट v1, v2 अप टू vn बी द वेलोसिटीज ऑफ n पार्टिकल्स. हमने वेलोसिटीज सपोज की है ये ऑफ n पार्टिकल्स सच दैट v1 v हमने एक रिलेशन पढ़ा था v इक्वल टू ओमेगा r होता है. लीनियर वेलोसिटीज r टाइम्स एंगुलर वेलोसिटी. दिस वी हैव डिराइव्ड अर्लियर इन सर्कुलर मोशन. नाउ v1 इज ओमेगा r1 होएगा. v2 सच दैट लिख लेते हैं यहां पे, सच दैट v2 विल बी ओमेगा r2, v3 विल बी ओमेगा r3. ओमेगा सबका क्या है? सेम है. ओमेगा क्या है? एंगुलर वेलोसिटी. सभी पार्टिकल्स की एंगुलर वेलोसिटी क्या रहेगी? सेम रहेगी क्योंकि सभी पार्टिकल्स का एंगुलर डिस्प्लेसमेंट जो एंगल कवर किया सबने वो क्या है? सेम है. अप टू एम पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी? ओमेगा आर एन. जितना डिस्टेंस है अकॉर्डिंगली उसकी लीनियर वेलोसिटी होगी. नाउ वी विल कंसिडर द काइनेटिक एनर्जी ऑफ ऑल द पार्टिकल्स. ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी सबकी क्या होगी? m1 v1 स्क्वायर. एक फर्स्ट पार्टिकल की एनर्जी लेनी है तो क्या होगी? m1 v1 स्क्वायर. सेकेंड पार्टिकल्स एनर्जी विल बी m2 v2 स्क्वायर.
ये होता है सो ऑन, ये जो डैश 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 लिख सकते हैं इसका मतलब होता है सो ऑन अप टू nth पार्टिकल. nth पार्टिकल तक ऐसे ही टर्म्स आएंगे. एम एन वी एन स्क्वायर, nth पार्टिकल ही हमने वेलोसिटी को यहाँ पे कंसिडर किया. इज इट क्लियर टू यू? सिंपली हमने सबकी एनर्जी एड कर दी. फर्स्ट पार्टिकल्स एनर्जी, सेकेंड पार्टिकल्स एनर्जी, अप टू nth पार्टिकल्स एनर्जी. नाउ वी विल सब्स्टिट्यूट हियर v इक्वल टू ओमेगा आर. v1 को लिख देंगे ओमेगा आर वन, v2 को लिख देंगे ओमेगा आर टू एंड सो ऑन. नाउ लेट अस सब्स्टिट्यूट हियर. v1 को हमने लिखा ओमेगा आर वन, इट्स ओमेगा स्क्वायर आर वन स्क्वायर. मैं सीधा स्क्वायरिंग कर रही हूँ. सेकेंड टर्म में जब हम पुट करेंगे वी विल गेट ओमेगा स्क्वायर आर टू स्क्वायर. और nth पार्टिकल के लिए जब हम लिखेंगे एम एन ओमेगा स्क्वायर आर एन स्क्वायर. नाउ इन ऑल द टर्म्स हाफ ओमेगा स्क्वायर इज कॉमन, वी विल टेक इट कॉमन हाफ ओमेगा स्क्वायर. फर्स्ट में हमारे पास टर्म आ गई एम वन आर वन स्क्वायर, एम टू आर टू स्क्वायर, एम एन आर एन स्क्वायर. ये हमने पहले पढ़ा था, ये वैल्यू एम वन आर वन स्क्वायर, एम टू आर टू स्क्वायर, एम एन आर आर एन स्क्वायर, ये किसकी वैल्यू है? मूवमेंट ऑफ इनर्शिया. ये किसकी डेफिनेशन लिखी थी हमने? दिस इज द डेफिनेशन ऑफ मूवमेंट ऑफ इनर्शिया. इसको हम क्या लिखेंगे? आई. मूवमेंट ऑफ इनर्शिया का सिंबल क्या है? आई. तो हमारे पास इसका काइनेटिक एनर्जी का एक्सप्रेशन क्या आ गया? हाफ आई ओमेगा स्क्वायर. So this is the expression for the rotational kinetic energy. It's half I omega square. Now notice one thing. हमारे पास translatory motion में relation क्या है? Half m b square. As I have told you, जो role mass का translatory motion में है, यहाँ पे same role कौन play करता है? Moment of inertia. वहां पे linear velocity है, यहाँ पे angular velocity है. तो same result आया है. लेकिन ये रोटेशन की टर्म्स में है. रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी इज गिवन बाय हाफ आई ओमेगा स्क्वायर.